आखिर क्यों किसी के छींकने पर हम ब्लेस यू बोलते हैं? ये कब और कैसे शुरू हुआ? सबसे पहले ये शुरू हुआ था एंशिएंट रोम में, जब लोग मानते थे कि छींकते वक्त आपकी सोल टेम्परेरली बॉडी से निकल जाती है और उस टाइम ब्लेस यू कहना एक प्रोटेक्शन था इविल स्पिरिट से। फिर 6th सेंचुरी यूरोप में जब प्लेग फैल रहा था तो छींकने को बुरा माना जाता था, तो उस टाइम ब्लेस यू बोला जाने लगा ताकि इंसान प्लेग से बचा रहे। और इसी तरह ये कस्टम अभी तक चल रहा है। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और फॉलो करें।